आई होप गाइस जो भी मैंने आपको साउंड इफेक्ट सुनाया होगा वो आपको पसंद आया होगा। लेकिन अब आपको लग रहा है कि मैं कहाँ से डाउनलोड किया हूँ, तो सारा यहाँ पे नीचे नेम लिखा हुआ आ रहा था, वो आपको जाकर सर्च करना है कहाँ, अपने यूट्यूब लाइब्रेरी के अंदर। ठीक है, वहीं से सारा मैं साउंड इफेक्ट लिया हूँ, वहीं से मैं डाउनलोड करता हूँ और अपने वीडियो में भी यूज करता हूँ। वहीं पर जाकर आपको सर्च करना है, सिंपली आपको मिल जाएगा। ये सारा साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री है, राइट ना। तो गाइस चलिए यहाँ पे वीडियो के एंड कर लेता हूँ, फिर मिलता हूँ किसी के साथ अगले वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखना, बाय बाय गाइस।